तो भाई आज मैं ट्राई करने वाला हूँ स्ट्रीट वाली लस्सी। भाई लस्सी देखने में तो बहुत ही बढ़िया लग रहा था और ये हाथ से बनाया जाता है। भाई लस्सी तो बहुत ही सही लग रहा है, तो देखता हूँ कैसे तरीके से बनाया जाता है और क्या रहता है इसका पूरा मेकिंग का प्रोसेस। और इसको देखिए, देख सकते हैं कि कोई भी मशीन का यहाँ पे यूज़ नहीं किया जाता। सबसे पहले देखिए यहाँ पे ले लिया गया दही। दही मतलब आपका कर्ड, ये ले लिया गया हमारा। ये कर्ड देखिए कितना ज़्यादा मात्रा में दिया जा रहा है और ये ओनली 30 रुपीज़ में यहाँ पे सर्व किया जाता है। अभी उसके बाद यहाँ पे ले लिया गया चीनी। चीनी देखिए अच्छे तरीके से दे दिया गया। अभी उसके ऊपर दिया जाएगा यहाँ पे बर्फ़। बर्फ़ को पहले सबसे अच्छे तरीके से यहाँ पे धो लिया गया। अभी इसके अंदर बर्फ़ अच्छे तरीके से तोड़ के दिया जा रहा है। अभी अच्छे तरीके से हाथ से इसको यहाँ पे मिक्स किया जा रहा है। देखिए बेहतरीन तरीके से हाथ से मिक्स किया जा रहा है। हाथ से मिक्स करने के बाद इसका जो ऊपर देखिए फ्रॉथ बन रहा है। फ्रॉथ बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पे बन रहा है। फ्रॉथ ये कितना गाढ़ा है और ये लस्सी हमारा रेडी हो गया। तो अगर आपको वीडियो देख के अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए तो जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।